हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग। दोस्तों, आज हमारे लखनऊ में हो रही है बारिश। लेकिन बारिश ऐसी हो रही है जैसे पंडित जी शादी या कभी कोई कार्य वगैरह होता है तो उसमें गंगा जल छिड़कते, बस ऐसी बारिश हो रही है। तो देखिए दोस्तों, बस बच्चों को स्कूल से लाई और ये आ गई है धूप। तो ऐसी बारिश होती है हमारे लखनऊ में। आपके यहाँ भी ऐसी बारिश होती है?